Friends, hopefully you are fine, and here is Sir Pakir in front of you. And today another very interesting topic, that is covalent bond. We are supposed to discuss this topic in detail, but before we are proceeding towards covalent bond, first of all we have to move backward and we have to revise the concept of ionic bond. Yesterday I told you that why atom bond form, because this is the desire of atom to become stable. And how they maintain stability? They maintain their stability by adopting the pattern that their outermost shell must be completed. Whatever the number of electron is required to complete the outermost shell, if that number has been attained, then this is the requirement for the stability of an atom. So atom utmost priority is to maintain the electronic configuration of noble gases. Why I'm telling like this? Because noble gases are those gases which has complete outermost shell. So that this desire of completing outermost shell can be attained by three ways. First one is you are losing an electron, second one is gaining an electron, and third one is by sharing of electron. Now if there is something who is gaining electron, there must be an atom which is losing electron. So ionic bond is basically the bond which is made by complete transfer of electron from one atom to another atom, in which one atom loses an electron and second atom gains an electron. Complete transfer has been done, so ionic bond is formed. Now before we are proceeding towards covalent bond, let us consider this picture on your screen, which shows that there are two persons who are standing and there is a beautiful rain. And as we are living in the Khan, so no one realized the price of rain rather than us, because rain creates beautiful emotion. Now this particular picture shows that when it is raining, a person has an umbrella and he put the umbrella at that position that is shared by both of them. Yes, this picture create the concept or reflect the concept of sharing. Yes. Now on the light side, I just quote a joke with you people. Let's joke be in Urdu. Yes, do bande the hamare paas. Ek bande ke paas kya tha? Ek bande ke paas chapli kabab tha. Aur dusre bande ke paas kya tha? Dusre bande ke paas limu tha. अब लीमू वाले ने सोचा कि चपली कबाब कैसे खाया जाए, पैसे भी नहीं है. वो चला गया चपली कबाब वाले के पास. उसने कहा, तुम्हें पता है ये चपली कबाब बड़ा ज़बरदस्त होता है. उसने कहा, पता है. उसने कहा, इसके साथ अगर लीमू छिड़क लो ना तो ये बड़ा टेस्टी हो जाएगा. उसने कहा, मेरे पास तो लीमू नहीं है. उसने कहा, लीमू की सर्विस मैं देने के लिए तैयार हूँ. उसने लीमू सहारा उस पर छिड़क दिया. तो ज़ाहिर बात, उसने कह दिया कि आओ भाई, आप भी मेरे साथ खाना खा लें. तो ये थोड़ा सा ज़ालिम इंसान था, ये 70-80% कबाब खा गया. जब उसका कबाब अच्छा खासा खा लिया तो शेयर तो कर लिया ना इसने. तो उसके बाद पूछते हैं कि हाँ, फिर कैसा लगा आपको लीमू का तड़का? ठीक है, तो ये क्या है कि एक का लीमू था और एक का क्या था, चपली कबाब था. दोनों ने शेयर किया और शेयर करने के बाद मज़े ले लिए. अब बेटा हमारे पास बिल्कुल इसी कंसेप्ट पर हम एक और इमेजिनेशन बनाते हैं. ये हमारे पास एक एटम है. इस एटम को अगर आप गौर से देखें तो हमारे पास हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन, जी 7 इलेक्ट्रॉन इन देयर आउटर मोस्ट शेल. नाउ यू नो इन सेकंड शेल वी हैव मैक्सिमम नंबर ऑफ 8 इलेक्ट्रॉन. सो इट मीन दैट दिस पर्टिकुलर एटम हैज़ अ डेफिशिएंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन. सो देयर आर टू पॉसिबिलिटीज. मीन्स कि अगर इसको कोई एक दे देता है, मीन कि अगर कोई लूज़ करता है एंड इट विल गेन वन इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या होगा, आउटर मोस्ट शेल पूरा हो जाएगा. बट रादर अगर ऐसा हो जाए कि एक इसी तरह का और एटम भी आ जाए और वो एटम भी अगर 7 इलेक्ट्रॉन का हो, तो फिर क्या किया जाएगा? जी क्या किया जाएगा, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल
एक ये भी सेवन इलेक्ट्रॉन लेके खड़ा हुआ है, दिस हैज डेफिशिएंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, और एक दूसरा भी है उसके अंदर भी एक इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है। तो क्या सोच आप क्या सोचते हैं क्या होना चाहिए? अब ना वो इलेक्ट्रॉन लूज़ करने के लिए मूड में है, ना ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करने के मूड में है, बिकॉज बोथ कैन नॉट एक्वायर इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन इफ बी रादर देन बोथ हैज द सेम डिमांड, बोथ हैज सेम डिमांड ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। तो ये क्या करेंगे, जाहिर बात है शेयरिंग गेनिंग लूजिंग की तरफ तो जाएंगे नहीं। अब ये थोड़ा सा इमेजिनेशन बनाते हैं, देर इज़ अ बॉय हु इज़ आस्किंग अबाउट दिस पर्टिकुलर एटम कि हु आर यू, ही से दिस एटम सेज दैट आई एम नोबल गैसेस नियॉन। यू नो नियॉन इज अ गैस ऑफ, जस्ट आई अर्लियर टोल्ड यू अबाउट नोबल गैसेज, दैट नोबल गैसेज आर बेसिकली दोज गैसेज विच हैज आउटर मोस्ट शेल कम्प्लीट, यस विच हैज आउटर मोस्ट शेल कम्प्लीट, यस द लास्ट ग्रुप ऑफ पीरियडिक टेबल इज कॉल्ड एज नोबल गैसेज एंड ऑल द गैसेज इन दैट ग्रुप हैज कम्प्लीट आउटर मोस्ट शेल। नाउ यू सी दिस इज अ मैटर ऑफ स्टेबिलिटी कि एक चीज़ के पास अपने एटम इलेक्ट्रॉन पूरे हैं तो वो क्या करेगा, वो कुछ भी नहीं करेगा, वो स्टेबल हो चुका है जी। तो अब आप देखें कि ये स्टेबिलिटी की तरफ आ रहा है, नोबल गैसेज आप यहाँ देख सकते हैं कि हैव कम्प्लीट आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन शेल विच मेक देम स्टेबल। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। अच्छा अब ये बच्चा सोचता है कि क्या तुम बांड बनाओगे? अब आप मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर एक चीज़ ऑलरेडी स्टेबल है तो क्या वो बांड बनाएगी? डेफिनेटली वो बांड नहीं बनाएगी। क्यों? कि ये जो शेयरिंग होती है ना, दैट डिपेंड अपॉन द म्यूचुअल इंटरेस्ट, दोनों का फ़ायदा होगा तो उसमें वो कंट्रीब्यूट करेंगे। अब एक का ऑलरेडी स्टेबिलिटी है तो वाई इट इज़ लाइक लुक्रेटिव जॉब फॉर दैट एटम के जी वो जो है ना अपना बॉन्ड उसके साथ बनाने की कोशिश करे। तो क्या होगा कि अब देखें तो यहाँ पे उस पिक्चर में क्या आ रहा है, क्या कह रहा है कि नो आई हैव कंप्लीट आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन शेल, तो जाहिर बात है इसको तो ज़रूरत नहीं है ना। तो ये क्या करेगा कि दूसरा भी अगर आप देखें कि यहाँ पर हमारे पास एक और एटम आ गया है, उसके अंदर हमारे पास कितने, देर आर सेवन इलेक्ट्रॉन, और जो आपके पास येलो कलर में नियान है तो नियान के पास कितने बेटा, वी हैव एट इलेक्ट्रॉन, एट इलेक्ट्रॉन्स वाला और दूसरा सेवन वाला है, तो क्या करेगा, इसके पास एक की डेफिशिएंसी है और इसके आटो मोस्ट शेल पूरा है। तो ये उसे क्या कह रहा है कि आप बांड बनाते हैं, तो आंसर क्या आएगा कि जी आंसर विल बी डेफिनेटली नो, कि जी आंसर तो उसका नो में आएगा कि जी मैं तो बांड नहीं बनाता। चलिए जी हम आगे की तरफ चलते हैं। अब आप देखेंगे बेटा, देखें अब फॉर एग्ज़ाम्पल इस पर्टिकुलर पिक्चर को आप देखेंगे कि एक एटम है उसमें भी हमारे पास कितने, सेवन इलेक्ट्रॉन हैं, 1 2 3 4 5 6 7, दूसरे एटम के आउटर मोस्ट शेल में भी सेवन इलेक्ट्रॉन है। मैंने आपको बता दिया है कि इन दोनों में से कोई भी इलेक्ट्रॉन लूज़ करने की पोजीशन में नहीं है, तो ये क्या कर लेंगे, शेयरिंग कर लेंगे। एक ऐसी पोजीशन पर ये दो इलेक्ट्रॉन रख लेंगे कि दोनों इसको इस्तेमाल करेंगे बेटा, दोनों इसको क्या करेंगे, इस्तेमाल कर लेंगे। अब जब दोनों इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप देखें कि पीछे इस जो लेफ्ट साइड पे आपका एटम है उसके भी 6 इलेक्ट्रॉन है और दो ये शेयर किए, 8 पूरे हो गए। और सेम केस अगर आप देखें जो राइट साइड पे है उसके भी हमारे पास क्या है, 6 पीछे हैं और दो उसके ने उसके भी शेयर हुए पड़े हैं, तो 8 पूरे हो जाएंगे। बेटा आपके घर में कमरा होता है, आप देखें ना एक ऐसी दीवार होती है जो दोनों कमरे इस्तेमाल करते हैं, और ये आपका शेयरिंग वॉल कहलाती है कि दिस पर्टिकुलर वॉल इज़ शेयर्ड बाय बोथ रूम्स। तो ये जो दरमियान में आपको बेटा दो नज़र आ रहे हैं ना, ये पर्टिकुलर, या अगर आपको मैं ये हाईलाइट शायद नहीं होगा अभी से, तो अगर आप इसको देख लें तो ये इक्वली शेयर्ड करेगा दोनों एटम। अब आप देखें कि क्या जो डिज़ायर थी शेल पूरा करने की वो हो गई है, इसका जवाब है बिल्कुल जी हो गई है। ठीक है अब आप देखें ज़रा स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, इन ऑर्डर टू गेट दिस काइंड ऑफ स्टेबिलिटी एटम्स कम टुगेदर टू अचीव द नोबल गैस कन्फिग्रेशन। कन्फिग्रेशन बेटा कहते हैं इलेक्ट्रॉन की जो क्लासिफिकेशन हुई पड़ी है या इलेक्ट्रॉन की जो तकसीम हुई पड़ी है इन डिफरेंट शेल वो, और बेटा नोबल गैसेस कौन सी होती हैं जिनका आउटर मोस्ट शेल हमारे पास कंप्लीट होता है। अब आगे आप देखें तो यहाँ पर ये दोनों ने अपनी जो है वो म्यूचुअल शेयरिंग की हुई है,
नाउ देखें दिस कमिंग टुगेदर एंड शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ केमिकल बॉन्ड नोन एज कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है मेरे बच्चों, इसको कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। और ये बच्चा ये सोच रहा था ये एक्चुअली इस जगह पे फंसा हुआ है कि इसकी बाल यहाँ पे किसी कोई लेकर आ गया था। तो अब देखें कि कोवेलेंट बॉन्ड को हम एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। ये देख रहे हैं जिस जगह पे ये बच्चा गया हुआ है तो वहाँ दो क्लोरीन एटम जो है ना वो रो रहे हैं। देखिए यहाँ पर दो एटम्स, चले तो हम छोड़ दें कि कौन से हैं, दो एटम्स रो रहे हैं। और आप देखें कि वो पूछ रहे हैं कि वाई यू आर क्राइंग, तो वो बता रहे हैं कि जी हमारे पास क्या है, हमारा जो 1 2 3 4 5 6 7 भी, मेरे राइट वाला भी कह रहा है मेरे आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, दूसरा भी कह रहा है कि मेरे आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है। तो ये क्या कहता है कि वो उसे ये कह रहा है कि फिर आप शेयरिंग की तरफ क्यों नहीं चले जाते। ठीक है दोनों में 7 7 है, तो ये क्या कह रहा है कि दोनों को चाहिए भी 1 1। तो मैंने को पहले क्लियर कर दिया है कि ये इस सूरत में, किसी सूरत में ये शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के अलावा कोई और ऑप्शन की तरफ नहीं जा सकते। तो अब देखें कि वो शेयरिंग की तरफ चल पड़े। तो ये उससे पूछ रहा है कि ये जो ये कह रहा है कि भी मेरा भी एक इलेक्ट्रॉन शॉर्ट है और ये कह रहा है फिर शेयर क्यों नहीं करते। तो उसने कहा ग्रेट आइडिया, चलो ये दोनों मिल गए। अब आप ज़रा देखिए इस पिक्चर में कि इसके पीछे जो है ना वो 7 6 इलेक्ट्रॉन है और दो शेयर की 8 पूरे हो जाएंगे। इसमें भी बेटा 6 इलेक्ट्रॉन पीछे, दो इसने शेयर कर लिए ये भी पूरे हो जाएंगे। तो यूँ बेटा अगर आप देखें तो हमारे पास शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से दोनों के एटम्स की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो पूरी हो चुकी है। आखिरी शेल में एटम्स इलेक्ट्रॉन्स की तादाद पूरी हो चुकी है और ये नोबल गैसेस की तरह बन चुके हैं। तो बेटा वो बॉन्ड ये आपके सामने सारा कुछ बेटा वही एक्सप्लेनेशन दी गई है। देखें आप कह रहे एज अ सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज शेयर्ड बिटवीन दैम द बॉन्ड इज़ बिटवीन एज अ सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। बेटा एक अगर पेयर शेयर करेंगे तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है, दो पेयर शेयर करेंगे तो डबल कोवेलेंट बॉन्ड है, और अगर तीन करेंगे तो ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड है। तो बेटा इसी जगह पे कंक्लूड करते हैं व्हाट इज़ कोवेलेंट बॉन्ड, द बॉन्ड विच इज़ फॉर्म बाय शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड कोवेलेंट बॉन्ड। और बेटा सिर्फ फर्क महसूस करेंगे व्हाट इज़ आयनिक बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड इज़ द बॉन्ड विच इज़ फॉर्म बाय द कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम वन एटम टू अनदर एटम इन विच वन एटम लूजेज एंड अनदर एटम गेन, एंड वाइल इन कोवेलेंट बॉन्ड बोथ एटम शेयर द इलेक्ट्रॉन पेयर and this electron pair is shared by both of atom and the bond which is formed by the sharing of electron is called covalent bond. Beta, your task is you have to read page number 96. Take care.